So starting from this chapter, that is how do organisms reproduce. First of all, what is in this chapter is we are to study about the reproduction now. Okay, so reproduction is the fifth life process, right? It's a fifth life process that you are going to study. Four life processes you have already studied for the human beings, that is of digestion, then respiration, uske baad circulation, expiration. Char aap log pehle pad chuke ho life processes chapter se. Theek hai, now this is a fifth life process, that is a reproduction. What is reproduction in actual sense? What is reproduction means? Define reproduction. So write your first question of your FAIR notebooks. Define reproduction and why is it needed, right? This is the first question for your notebook. Define reproduction, why it is needed. What is reproduction? Reproduction is a life process which involves the formation of the new organisms or the addition of new organisms in a population, addition of new organisms in a population from already existing organisms, है ना, जो already exist कर रहे हैं उन्हीं से एक population में नए organisms को add करना, that is a method called as, or that's a life process called as reproduction, ठीक है? So from already existing organisms, you know, in the initial classes you have studied the cellular levels of organizations. Cellular level of organization kya kehta hai? There is a cell which is the basis of the life, right? Cell aggregates forming tissue, tissue se next organ, organ system, then organism, hai na? Ye sare levels aap log ne abhi tak padhe. Organism ke agla level kya hota hai? That is of population. Jaise hum kehte hai na, similar cells they form a group called as tissue. So are the similar organisms form a group called as population. So the organisms which are already there in a population, they will be contributing for adding of the new organisms, and this life process which is involved is called as reproduction. Okay, why it is needful, why it is needed for the living organisms to have this life process in their life, that is, first is for the continuation of the generations, for its continuation, means continuation of generations, means the next generations should be always upcoming, right? Means क्या है यहाँ पे, मतलब क्या है कि अगर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है, as per the you can say the rule or the law which is created by the nature, one who has taken the birth has to die also, right? अगर ये already existing organisms ने birth लिया है तो इनको die हो जाना है. अगर ये already existing खत्म हो जाते हैं बिना new add किए तो क्या होगा, एक टाइम ऐसा आएगा जो ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहे हैं ये सारे खत्म हो जाएंगे, एंड देयर विल बी एंडिंग ऑफ द होल वर्ल्ड अगेन, दिस पूरा का पूरा जो अर्थ है वो फिर से खाली हो जाएगा फ्रॉम द लिविंग ऑर्गेनिजम्स, है ना. सो दैट इज ओनली फॉर द कॉन्टिन्यूएशन ऑफ द जनरेशंस, ताकि जो जनरेशंस हैं आगे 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 बढ़ती जाएं और जो पॉपुलेशन है वो वाली जो ऑर्गेनिजम्स है वो बढ़ते जाए, ठीक है, वो पॉपुलेशन जो है वो एग्जिस्ट करती जाए हमेशा के लिए. सो दैट इज वाई दिस रिप्रोडक्शन इज रिक्वायर्ड. Okay. Secondly, this is to maintain the gene pool also. What is the gene pool? Likho pehle isme. To maintain gene pool. That is all the variety of the genes of a character for any species. They are available if collectively, then we call it as the gene pool. Gene pool kya hai? Ki agar hum ek population mein, jaise hamara human population hai, theek hai? अब ह्यूमन पॉपुलेशन यहाँ इंडिया में जितने पॉपुलेशन है वो भी है, प्लस आप साथ में ले लो और एशिया का पॉपुलेशन, पूरे वर्ल्ड का पॉपुलेशन, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, हर जगह का पॉपुलेशन, मतलब ह्यूमंस, ओनली ह्यूमंस, अगर हम इन सारे ह्यूमंस की इकट्ठी बात करते हैं, वी आर टॉकिंग अबाउट द ह्यूमन पॉपुलेशन, ठीक है. ह्यूमन पॉपुलेशन ये नहीं है सिर्फ, वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट द इंडियन ह्यूमन पॉपुलेशन, नॉट ओनली द पॉपुलेशन ऑफ द जलंधर, ओके, वी आर टॉकिंग अबाउट द होल ऑफ द ह्यूमन पॉपुलेशन, राइट. अब पूरी ह्यूमन पॉपुलेशन में देखो, पूरी दुनिया के जो ह्यूमंस हैं, अब उनमें फीचर वाइज कितनी वेरिएशन आती है. एक सिंपल एक स्किन कम्प्लेक्शन का आप लेके चलो, उसमें कितना ज्यादा वेरिएशन है, स्टार्टिंग फ्रॉम द डार्केस्ट ऑफ द नीग्रोज टू द फेयरेस्ट ऑफ द ब्रिटिशर्स, है ना. तो इतना ज्यादा वेरिंग करेक्टर है, दैट इज ऑलवेज पॉसिबल बिकॉज ऑफ द जीन्स, राइट. अब हमने पॉपुलेशन के एक फीचर की बात करी, स्किन कम्प्लेक्शन, उसके रिलेटेड जितने जीन्स हैं वो सारे इकट्ठे काउंटेबल में डाल दिए,
प्लस और भी सारे फीचर्स के सारे जीन्स हमने इकट्ठे कर दिए, देन दैट क्रिएट्स अ जीन पूल. जीन पूल क्या है? एक पॉपुलेशन के सारे फीचर्स, सारे करेक्टर्स के सारी पॉसिबल जीन पेयर्स इकट्ठे कर दो, दैट इज कॉल्ड एज अ जीन पूल. देन सो दिस इज टू मेंटेन दैट जीन पूल, मतलब उस जीन पूल में से कुछ भी लॉस्ट ना हो जाए, सारे फीचर्स ऐसे ही बरकरार रहे, तो दैट फॉर दैट ऑल्सो द रिप्रोडक्शन वॉज रिक्वायर्ड. ओके, नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट इज दैट इज फॉर द सर्वाइवल ऑफ एन इंडिविजुअल इन अ पॉपुलेशन, मीन्स फॉर द सर्वाइवल ऑफ अ पॉपुलेशन ऑल्सो यू कैन राइट सिंपली से द फॉर द सर्वाइवल. किसका सर्वाइवल? अब अगर हम एक सिंपल कंपैरिजन करें एक इंडिविजुअल का एक पॉपुलेशन के साथ, ठीक है, एक इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म है और एक पॉपुलेशन है, अगर हम इन दोनों का कंपैरिजन करते हैं तो व्हाट वी आर गोइंग टू गेट इज इफ से देयर इज अ सिंगल अमीबा, राइट, अ सिंगल ऑर्गेनिज्म दैट इज अमीबा, इट इज लिविंग इन पर्टिकुलर कंडीशंस, लेट्स से एसिडिक कंडीशंस में वो रह रहा है, ठीक है, इट्स ओनली अ हाइपोथेटिकल एग्जांपल आई एम गिविंग. इफ इट इज सर्वाइविंग इन अ एसिडिक कंडीशंस, अब उसके पास एक ही चॉइस है, या तो वो फाइट करेगा सर्वाइव करने की कोशिश करेगा और या वो खत्म हो जाएगा, है ना, ऑब्वियसली. तो बाय द टाइम इट इज फाइटिंग फाइटिंग फाइटिंग, हो सकता है एसिडिक एनवायरमेंट ने उसके ऊपर इतना ज्यादा इम्पैक्ट डाल दिया कि वो खत्म हो गया, है ना. तो क्या हुआ, एक इंडिविजुअल या तो वो सर्वाइवल की कोशिश करेगा पर कल्ला है इसलिए वो ज्यादा सर्वाइव भी नहीं कर पाएगा एंड अल्टीमेटली इट डाइज, है ना. नाउ कंसिडरिंग अ पॉपुलेशन, एक पॉपुलेशन की बात करें, देयर वर थाउजेंड्स ऑफ अमीबे मेंबर्स दोज हु आर प्रेजेंट इन दैट पर्टिकुलर, जो पहले हमने सिचुएशन की बात करी, ठीक है. अब यहाँ पे अगर कंडीशंस चेंज हो जाती हैं, इसलिए कंडीशन में वो रह रहा है, अगर वहां पे बेसिक ऐड हो गया, न्यूट्रलाइज हो गया, ठीक है, तो क्या होगा वहां पे, कंडीशंस अगर चेंज हो गई सॉरी अगर कंडीशंस चेंज हो जाती हैं तो बेसिकली क्या होगा, अब आगे क्या होगा, ऐसे सिनारियो में जो सारे के सारे मेंबर्स हैं एक साथ ही डाई भी नहीं हो जाएंगे, कम से कम कोई एक दो या कुछ काउंटेबल नंबर्स में कुछ तो अमीबे होंगे जो शायद अपने में चेंजेस लेके आने में इतनी देर में पॉसिबल हो सके जब तक उस कंडीशंस ने सारे अमीबा के ऊपर इम्पैक्ट डाला, है ना. तो क्या होगा कि पॉपुलेशन में ज्यादा रेट ऑफ सर्वाइवल बढ़ता है, कुछ ना कुछ तो बचेगा, इंडिविजुअल तो यहाँ है या नहीं है, है ना, पॉपुलेशन में कुछ तो मतलब कुछ पॉसिबिलिटी तो आती है कि इट विल सर्वाइव, राइट. सो फॉर द सर्वाइवल ऑलवेज it is always better to have a population rather than to have a single individual, hai na, akela to wo kehte hai na ki akela to matlab agar ped bhi hai to wo bhi zyada survive nahi kar pata, akela khada agar koi plant bhi hai to wo bhi survive nahi kar pata, akela insaan bhi hai to wo bhi survive nahi kar paye, it has to be accompanied with someone else, right. so that is a population, population mein rahenge to impact outside environmental features ka kam rehta hai, ठीक है. सो फॉर द सर्वाइवल ऑफ इंडिविजुअल्स इट इज ऑलवेज बेटर टू हैव अ पॉपुलेशन एंड फॉर द राइजिंग अप ऑफ अ पॉपुलेशन दिस फिनोमेना दैट इज रिक्वायर्ड दैट इज रिप्रोडक्शन इज रिक्वायर्ड. ओके, सो व्हाट इज रिप्रोडक्शन एंड व्हाट आर देयर नीड्स, व्हाई इट इज नीडेड एक्चुअली, सो दिस इज क्लियर, राइट. नाउ द सेकंड क्वेश्चन, राइट डाउन फॉर योर नोटबुक्स, फेयर नोटबुक्स, व्हाट आर द डिफरेंट मोड्स ऑफ रिप्रोडक्शन, what are the different modes of reproduction, compare them. There are two modes of reproduction that are they are asexual and sexual modes, asexual method of reproduction and sexual method of reproduction, asexual method and sexual method of reproduction. A means in bio wherever you will read some this particular statement or not the statement a term wherever you will read a term which is having a in front matlab starting with a koi bhi term hai to a stands for without theek hai a ka matlab hota hai without ab yahan pe it is sexual. Second method is sexual, sexual method of the reproduction. But here it is without sexual, matlab without the gametes being involved, without the sexual gametes, without the sexual organs, without the sexual structures which are being involved. So the reproduction which is taking place is called as asexual method of reproduction. Getting? Okay.
So now starting with the differences. Next we have written that compare it. Okay, so we have to compare it also. Asexual method is a single parent method, that is in which a single parent gives rise to the new organisms. Okay, so first point is it is uniparental. Asexual is uniparental, whereas the sexual method is biparental, in which two parents are required. Okay, so it is biparental. Bi means two. Two parents are required for undergoing the sexual reproduction. If this is a uniparental, single parent reproduction, means this does not require any of the further cells which will be going undergoing any particular fusions and everything. ठीक है, ऐसा कुछ intermediate cell structure इनको नहीं चाहिए. यहाँ पे ये biparental है, दो different bodies involved हैं, दो different bodies of the organisms involved हैं, तो उनमें कुछ ऐसे structures produce होंगे जो कि बाद में अगर fertilization करें then that can lead to the formation of a new organism. So separately there will be some reproductive cells which are generated produced by these two parents, biparental है ना. ठीक है, so वो gametes जो हम बोलते हैं reproductive cell having all the information of the parent, characteristic information, characteristics की जो information है of the parent, so that reproductive cells are produced in sexual but they are not produced in the asexual, क्योंकि यहाँ पे origin ही single है, तो इसलिए ऐसे कुछ reproductive cells की जरूरत नहीं पड़ी. ठीक है, so this is gametes are not formed or produced. Whereas in this, the gametes are produced or formed by the two parents. Done. Now, if no such structures are formed, external intermediate structures are formed, so there will be no fusion as well. Na fusion bhi nahi koi hoga, na fertilization hoga. So there is no fertilization or fusion. No fertilization or fusion takes place. No fertilization or fusion is going to take place when it is asexual method of reproduction. But for the sexual method of reproduction, the fertilization has to take place because there is gamete which has been formed. दो अलग अलग different bodies में gametes produce हुए हैं, दोनों fuse करेंगे तो resultant एक हमारे पास complete set of chromosomes आएगा. अभी जैसे हम लोगों ने ये क्लास में खत्म किया है सेक्स डिटर्मिनेशन इन ह्यूमन बीइंग्स, है ना, तो उसमें भी हमने यही पढ़ा था, फॉर अ पेरेंट द गैमेट्स विद द हाफ द नंबर ऑफ द क्रोमोसोम्स आर फॉर्म्ड एंड व्हेन दे टू अगेन दे मीट, मतलब गैमेट्स फ्रॉम द डिफरेंट पेरेंट्स, जब ये दोनों कंबाइन करते हैं तो नंबर ऑफ क्रोमोसोम सेम हो जाता है एज दैट टू द पेरेंट. तो नंबर ऑफ क्रोमोसोम सेम रखना है एक किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म की, अगर ह्यूमन की ही बात करें तो उनमें 46 क्रोमोसोम है तो 46 ही रहने चाहिए, पर जब गैमेट्स में 23 हो गए तो फिर 46 कैसे रिटेन होंगे, बाय फ्यूजन फर्टिलाइजेशन. ठीक है, सो फर्टिलाइजेशन हियर टेक्स प्लेस, सो इन दिस केस द फर्टिलाइजेशन टेक्स प्लेस. डन, फर्टिलाइजेशन टेक्स प्लेस इन द सेक्सुअल रिप्रोडक्शन. गेटिंग, ओके, नाउ व्हेन द गैमेट्स आर नॉट फॉर्म्ड, no fertilizations are taking place, single parent is giving rise to this particular new organism, right? So there is possibility that the different characteristics, that is the variated characteristics, means jo variations aane hain characteristics mein, wo possibly yahan pe kam hongi ya bilkul hi nahi hongi, ya bahut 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 kam hongi. ठीक है, क्योंकि एक ही पेरेंट है, वो ही न्यू ऑर्गेनिजम्स बनाई जा रहा है, तो करेक्टर तो सेम ही रहेंगे, क्योंकि मिक्सिंग ही नहीं हो रही, मिक्सिंग नहीं ना हो रही, फर्टिलाइजेशन तो हो ही नहीं रहा कुछ. ठीक है, सो पॉसिबिलिटी ऑफ द वेरिएशंस इज वेरी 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 लेस. ओके, सो दिस इज वेरी लेस चांसेस ऑफ हैविंग, एंड दैट आल्सो इट विल टेक इयर्स आफ्टर इयर्स, बहुत सारे साल लग जाएंगे जब इसमें कोई वेरिएशन जो है वो नोटिसेबल वेरिएशन जो है वो नजर आए. ठीक है, नोटिसेबल वेरिएशन, अदरवाइज मिनिमम मिनिमम तो चलती जाएगी, बट अदरवाइज कोई नोटिसेबल, मतलब कुछ डिफरेंट करेक्टर, कुछ फीचर अलग से कुछ बना है, तो दैट इज नोटिसेबल फीचर or a variation will be seen at you can say long after that. ठीक है, बहुत सालों के बाद. So this is very less of variations are
possible. Getting coming to this, the variations which are possibly seen in the sexual reproduction, they are very common, है ना. अभी हम लोगों ने हेरिडिटी सारा पढ़ा. अब उसमें हमने क्या पढ़ा कि पेरेंट्स के फीचर्स हैं या मदर पेरेंट फादर पेरेंट दोनों की कॉम्बिनेशन हुआ क्रोमोसोम्स का, है ना, गैमेट्स के साथ. अब मदर में ब्राउन आई कलर था, फादर में ब्लैक आई कलर था, ऑफस्प्रिंग में या ब्राउन या ब्लैक या कोई और फीचर भी तो हो सकता है ना. तो दैट इज अ वेरिएशन. क्यों? क्योंकि डिपेंड्स अपॉन द एक्सप्रेशन. पेयरिंग तो हो गई लेकिन जीन्स ने एक्सप्रेस क्या करना है उसके ऊपर डिपेंड करता है. सो उसके लिए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में यूजली वेरिएशंस आर सीन. ओके, सो वेरिएशंस आर कॉमन, मतलब एक कॉमन फीचर है. वेरिएशंस हो सकती हैं, ऐसा नहीं है कि ये पेरेंट दोनों पेरेंट्स का करेक्टर नहीं आया, न्यू आ गया. ठीक है, तो ऐसा क्यों हो गया? तो इट इज नॉट लाइक एनीथिंग आई कैन से रॉन्ग इन इट, राइट. सो दिस वेरिएशंस आर कॉमन इन सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिजम्स. डन. नाउ नेक्स्ट, द लिविंग ऑर्गेनिजम्स दैट व्हिच आर प्रोड्यूस्ड बाय एसेक्सुअल मेथड, they are also, they can be called as the clones. Clones kya hote hain? Morphologically and genetically similar or identical individuals. Theek hai, morphologically or genetically identical individuals to their parents as well. Theek hai, matlab offspring aur parent dono morphologically genetically similar hai, identical. To clones ki population jo hai wo possible hai asexual mein. क्योंकि वेरिएशंस बहुत मिनिमम, मतलब पेस से हो रही हैं, बहुत मिनिमम रेट से हो रही है. ठीक है, नेग्लिजिबल रेट से हो रही है. पर यहाँ सेक्सुअल में क्या होता है कि वेरिएशंस कॉमन है तो ऑब्वियसली क्लोन्स तो कभी भी नहीं बनेंगे, है ना. नो टू ट्विन्स आर ऑल्सो द क्लोन्स. दो ट्विन्स भी जो होते हैं ना वो भी इतने ज्यादा एग्जैक्ट सिमिलर नहीं होते कि 102% दे आर सिमिलर, है ना, ऐसा नहीं होगा. इवन अगर बहुत ज्यादा सिमिलर भी हो तो उनके फिंगरप्रिंट्स माना गया कि वो डिफरेंट ही होते हैं. ठीक है, तो इसलिए उनके अंदर चेंज रहेगा ही रहेगा. सो क्लोन्स आर प्रोड्यूस्ड एज अ रिजल्ट ऑफ द एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, वेयर एज क्लोन्स आर नॉट, नेवर पॉसिबल. ठीक है, सो दे आर नॉट पॉसिबल. आर्टिफिशियली यू कैन प्रोड्यूस द क्लोन्स इन अ सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म, बट आर्टिफिशियली क्लोन्स बना सकते हैं लेकिन ऐसा पॉसिबल बहुत मुश्किल है. ठीक है, और अदर ऐसे हमें नेचर के साथ यू कैन से प्ले करने के लिए भी हमें बैन किया गया है. साइंटिस्ट लोगों को बैन किया गया है, अदरवाइज दे कैन क्रिएट द क्लोन्स ऑल्सो, बट इट हैज बीन बैन, इट हैज बीन रिस्ट्रिक्टेड कम्प्लीटली. ओके, नेक्स्ट इज द पॉपुलेशन विच इज बाय द एसेक्सुअल मेथड ऑफ रिप्रोडक्शन, दैट आर सिंपली द मेंबर्स जो कि यहाँ पे बने. अभी सपोज आप लोग एक एग्जाम्पल लेते हो अमीबा की. अमीबा के केस में देयर इज अ सिंगल अमीबा. इसमें क्या होता है, ये सिंगल अमीबा टूट गया ऐसे खींच के और ये दोनों में अमीबा बना दिया. पेरेंट अमीबा कहाँ गया? ये एक सिंगल था, ये खींच गया, दो बन गए. अब पेरेंट कहाँ गया? इन दो की फॉर्म में एग्जिस्ट करने लग गया ना, दोनों में डिवाइड हो गया. तो पेरेंट वाला मरा नहीं, हम ये कह सकते हैं ना. रिप्रोडक्शन के बेसिस पे ओनली वी कैन से दैट एसेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग पॉपुलेशन डज नॉट डाई, सो दे आर इमॉर्टल. इमॉर्टल ओनली ऑन द बेसिस ऑफ रिप्रोडक्शन. ठीक है, अदरवाइज तो वो देखो जैसे अभी मैंने एग्जांपल लिया अमीबा का कि कंडीशन ही चेंज हो गया, अनकंट्रोलेबल कंडीशन आ गई, या सर्वाइव करेंगे या डाई हो जाएंगे, डाई तो होंगे. ठीक है, सो बाय नेचर लॉ एवरीथिंग हु हैज टेकन द बर्थ दे विल आल्सो डाई. बट रिप्रोडक्शन वाइज अगर हम देखें, सो द मेंबर्स ऑफ एसेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग पॉपुलेशन दे आर इमॉर्टल, है ना. अब हम इधर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में अगर बात करें तो ह्यूमंस हैं, सिंपल जो पेरेंट्स हैं, दे आर गिविंग बर्थ टू देयर ऑफस्प्रिंग्स, देयर किड्स, राइट. द पेरेंट्स दे हैव देयर ओन लाइफ स्पैन, डन, एंड आफ्टर दैट द ऑफस्प्रिंग्स हैज टू लिव अप देयर ओन लाइफ स्पैन, है ना. तो ये क्या है कि पेरेंट्स जो हैं दे आर नेवर एवर इमॉर्टल इन द केस ऑफ द सेक्सुअल रिप्रोड्यूसिंग पॉपुलेशन. सो दे आर नोन टू बी मॉर्टल. मॉर्टल मीन्स जो डाई हो जाए, है ना. Only on the basis of reproduction, these are immortal. Immortal का मतलब होता है अमर रहना, ठीक है, कभी ना मरना. तो that is immortal. Okay? So that is asexual reproduction में immortal. Only on the basis of reproduction. Otherwise not. Okay? So these are a few points of difference. हाँ जी दिव्यांश. One second. हाँ जी दिव्यांश.
मैम एसेक्सुअल इमोर्टल, एक बार मतलब बता दो इसका दोबारा। एसेक्सुअल इमोर्टल ऐसा ही हुआ ना कि जब हमने बोला कि वन ऑर्गेनिज्म इज हियर, ये एक अमीबा है, इरेगुलरली शेप्ड अमीबा, ठीक है। अब आगे आप पढ़ोगे इसका मेथड ऑफ रिप्रोडक्शन क्या होता है, इट इज बाइनरी फिशन। तो ये क्या है, फिशन दे रही है ऐसे, जैसे एक च्युइंगम होता है आपने इसको खींच कर दो हिस्सों में तोड़ दिया, ऐसे ही अमीबा खींच कर दो हिस्सों में टूट गए। पेरेंट कहाँ गया, पेरेंट जो मैंने ऐसे कंबाइन करके बनाया था कहाँ गया, वो एज इन फॉर्म ऑफ टू एग्जिस्ट करने शुरू हो गया ना। पेरेंट तो खत्म नहीं ना हुआ, पेरेंट तो मरा नहीं, लेकिन वो इन द टू फॉर्म्स एग्जिस्ट कर रहा है। अब ये भी आगे डिवाइड कर देंगे, पेरेंट कहाँ है, उसी के अंदर ही है कहीं पे, है ना। पर सेक्सुअल पॉपुलेशन में क्या होता है, पेरेंट की बॉडी जो है वो खत्म हो जाएगी, वो अलग है, तो वो खत्म हो जाएगी और ऑफस्प्रिंग्स जो हैं वो आगे चलते रहेंगे एज अकॉर्डिंग टू द लाइफ स्पैन्स, ठीक है। ओके हाँ जी नव्या, मैम आपने फिफ्थ पॉइंट क्या लिखा है? क्या पॉइंट क्या लिखा है इमोर्टल से पहले? क्लोन्स आर प्रोड्यूस्ड, क्लोन CLONE, क्लोन्स आर प्रोड्यूस्ड एंड क्लोन्स आर द मॉर्फोलॉजिकली एंड जेनेटिकली आइडेंटिकल इंडिविजुअल्स टू द पेरेंट्स, मॉर्फोलॉजिकली ओके एंड जेनेटिकली आइडेंटिकल इंडिविजुअल्स। एंड जी एनीथिंग एल्स, एनीवन, एनी डाउट?